हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम लोग स्नैक बना रहा है, लोकल स्नैक। कहते हैं ना, ये ऐसे कुछ ऐसा दिखता है। इसको हम लोग लोकल में खपसे बोलते हैं। ये कल हम लोग का बहन जो जाएगा उसको पासीघाट हॉस्टल लेके जाएगा। आटा तो गूंद लिया, कुछ बना ही लिया और बनाना बाकी, और 3 रोटी है बनाने के लिए। इसको ऐसे ऐसे बना के रखा हुआ है। बाद में इसको हम लोग तेल में फ्राई करेगा। इसे तो मिला आलू को लग साथ में जुटता है था भी वो तो खोलने जिंदगी है तो लोग दे इतना सकवा ने पूरा चंपा हाँ